So today we are going to start with ethics. Okay. Now, before we start, I'd like to give you a little bit about the approach, about the subject, right? Yeah. So what is going to be the basic approach? Let us first discuss that. Because this approach is very, very much important, right? This is not a subject like any other, right? So first and foremost, you should get a clear approach that how are we going to deal with this subject. Okay, our agenda would be to do some of the basics regarding this subject. Okay, so before we start with any subject, always the approach usually remains the same. What is the approach? Is you have to basically go and see the syllabus. सबसे important आपका क्या होगा? Syllabus. तो ये subject में भी सबसे important क्या है? Syllabus. Okay. Why this subject becomes more important with respect to syllabus is because the syllabus gives you at least 30 to 40 keywords. Okay. The syllabus gives you at least 30 to 40 keywords. And what you have to do is you should have your syllabus by heart for this subject. Aapka syllabus kaise hona chahiye? By heart hona chahiye. Right? And how your approach should be that once the question comes, ek bar aapka question aa gaya, to aapko kya karna hai? You just have to backtrack and see which part of the syllabus this question has come from. Are you understanding this? If you understand which part of the syllabus that question has come from, for that part, you already would be having your notes ready. Yes or no? Your concepts ready. And then you just have to apply that. You just have to apply that. Samajh mein aa raha hai, nahi aa raha hai? Iske liye syllabus bahut hi jyada important hai ye subject ke liye. Right? So, once you understand the syllabus, you have to understand the concepts regarding the syllabus. Abhi a lot of concepts have been there in our syllabus. Say for example, you will have concepts like what is aptitude, what is attitude, what is emotional intelligence, or then what is, say for example, democratization. Okay, itne sare isme concepts aapko diye. Corporate governance kya hai, good governance kya hai, samajh mein aa raha hai? Ye bahut sare concepts hai ye hamare ethics ke paper mein. आपको क्या करना है? सारा सिलेबस लर्न हो जाना चाहिए. उसमें कौन से कीवर्ड्स है समझना चाहिए. फिर ये कीवर्ड्स का हम क्लास में क्या करेंगे? सारे ये कॉन्सेप्ट्स का पूरा अंडरस्टैंडिंग करेंगे. वी वुड डू द अंडरस्टैंडिंग इन सच अ वे दैट यू आर क्रिस्टल क्लियर विथ व्हाट इज दिस कॉन्सेप्ट. नो रोट लर्निंग, राइट? बट व्हाइल राइटिंग आंसर्स, व्हाट यू हैव टू डू इज व्हाट आई से इन एथिक्स, यू हैव टू फॉलो, यू कैन से द 30-70 रूल. What you have to do is, you have to follow the 30-70 rule. What is this 30-70 rule? Whenever the question has been asked, try to keep your theory up till 30%. Samajh mein aa raha hai? Try to keep your theory up till 30%. Sir, what do you understand by theory? Theory is all these concepts. You have to show there that you have understood the concept. You have to show there that ye concept ka koi thinker bhi hoga. To us, wo bhi hai yahan pe. Wo bhi mujhe pata hai. Wo bhi maine padha hua hai. But you have to try and at least write 70%, right, of your answer. आपको कैसे लिखना है ये 70% of your answer? You have to write the 70% of your answer with application. तो आपने कोई ना कोई thinker को apply कर लिया, okay? And what would be the best application? The best application is examples. The best example, you can say application is examples. No doubt, I would be giving you examples in this class. Right, with the connection to the current affairs. But what you have to do is you have to try and now read the newspapers or current affairs also with the ethical perspective. क्या हुआ रहेगा अभी तक? अभी तक आप लोगों ने जो पढ़ाई किया होगा तो automatically जैसे economics पढ़ाई हुआ है तो आप economics का newspaper समझ में आ रहा है आपको. Polity हो रहा है तो polity का newspaper आपको समझ में आ रहा है, right? You must have studied geography, environment, you understand the newspaper related to geography and environment, right? But now what you have to do, you have to now also read the newspaper from the ethics perspective, from the, you can say, syllabus of ethics, and try to find out the examples ki baba kisne bahut acha emotional intelligence dikhaya hua hai in handling of the COVID crisis, to kaun hai wo, uska example nikalo. Ye jitne examples aap nikaloge utna aapka answer unique bante jayega, aur jitna aapka answer unique hai utne aapko marks milenge. Sirf theory likhoge to marks nahi milne wale, because this is a paper where almost everyone
is going to attempt 250 mark, you can say marks ka. Everyone is going to attempt. समझ में आ रहा नहीं आ रहा? ऐसा तो कोई नहीं होगा कि भाई मुझे ये क्वेश्चन अटेम्प्ट ही करने नहीं आया. I did not know anything about this question. Are you understanding this? So how you are going to get marks? First, conceptual clarity. Apply that concepts. Most importantly, you have to bring in the examples. You have to bring in the examples. For that, what you should be doing is syllabus should be by heart, right? Source, primary source of studying ethics would be our notes. I would be providing you PDF format mein, I would be providing you notes and we would be discussing each and every point, each and every word of the syllabus of, you can say, ethics in our, you can say, classes. Okay, so that would be the primary source. You have to add in, what you have to add in your, you can say, notes. Aap kya add in karoge? Examples. Clarity hai. Okay, add karte rehna hai. And you can say, every time, what would be the test? What would be the test? Are we going in the right direction? So every time we have done a part of the, you can say, the syllabus. Okay, हमने thinkers complete कर दिए, हमने Indian thinkers किए, तो आपको क्या करना है कि जो भी previous year questions है, I'll give you, as it is, we do it in the similar way in the other subjects also, I'll give you, if you are able to solve those, right, automatically, मतलब आप, हम right direction में जा रहे हैं, we are going in the right direction, right, so what we will try to do is, we would try to have, हम क्या करेंगे, we'll try to have daily answer writing. And then what we will do is एक theory के ऊपर एक test ले लेंगे, क्योंकि यहाँ पे तो कोई MCQ है नहीं, right? तो theory के ऊपर test ले लेंगे. Okay, theory के ऊपर test मतलब क्या है? पहले हमेशा मैं क्या करूँगा कि पूरा आपको concept पढ़ा लूँगा, right? If you do the paper analysis, right? I'll just show you. If you do the paper analysis, कैसे होता है? 250 marks का ये paper है. कितने marks का paper है दोस्त? 250 मार्क्स का पेपर है. उसमें आपको यूजुअली देर आर 13 क्वेश्चंस, जिसको हम बोल सकते हैं ये थ्योरी है, बट इसको मैं थ्योरी बोलने से भी थोड़ा आई एम ट्राइंग टू अवॉइड. व्हाई? बिकॉज इज इट कंप्लीटली थ्योरी? नो, यू हैव टू अप्लाई देयर आल्सो. मैंने आपको बताया कौन सा रूल है, 70-30 रूल. तो थ्योरी भले आपको पूछा है, बट आपको उसको क्या करना है, बताना है कि देख मेरे को थ्योरी आता है एंड आई एम ऑल्सो अप्लाइंग इन द एग्जाम्पल्स. एग्जाम्पल्स भी आपके कैसे होने चाहिए? See, examples, in examples, always remember this, you are selling yourself through your examples. So if you are going to take the examples only of your childhood, you are going to take the examples of your friends, it is okay, you should take it. But agar aap examples mein aap dikhate ho ki aapko work experience hai, agar aap examples mein dikhate ho some rich, you can say, kind of, you have experiences, right? Matlab, where you can show your maturity, where you can show that you have done something different, you have gone and worked with an NGO, if that is true, तो ऐसे वाले भी आप सोचना है examples. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? तो क्या है, simple, सर मैं स्कूल में था, yes or no? Honesty का example, मेरा दोस्त कॉपी कर रहा था, मुझे भी चांस था कॉपी करने का, बट मैंने कॉपी नहीं किया. ये घिसा पिटा सब लिखने वाले. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस? क्लियर है? ओके, इफ नो चॉइस यू हैव टू राइट दिस, बट इट इज ऑल अप टू यू. That is why ये जो and UPSC also in general, हम UPSC क्यों फेल करते हैं मैक्सिमम बच्चे, क्योंकि वी आर ऑल इन अ, यू कैन से, रेस. वी आर ऑल इन अ रेस टू कंप्लीट द बुक्स. आई एम नॉट इवन सेइंग दैट वी आर कंप्लीटिंग द सिलेबस. वॉट आर वी कंप्लीटिंग? बुक्स. हाँ, ये कोर्स हो गया, सर के नोट्स हो गए, लक्ष्मीकांत पढ़ के हो गया, शंकर आयस पढ़ के हो गया, मेरा काम खत्म. वो नहीं करना है. UPSC क्यों क्लियर नहीं कर रहे हम? क्योंकि वी आर नॉट सीइंग दैट रियली हैव वी इंटरनलाइज्ड व्हाट वी हैव स्टडीड. समझ में आ रहा है? तो इसमें हमको क्या करना है, एथिक्स में जो जो पॉइंट हम पढ़ रहे हैं, इसमें, ये सब्जेक्ट में, बाकी सब्जेक्ट में भी इंपॉर्टेंट होता है, बट बाकी सब्जेक्ट से भी ज्यादा आपको क्या करना पड़ेगा? यू विल हैव टू डू द चिंतन, राइट? यू विल हैव टू डू द चिंतन. आपको सोचना पड़ेगा, ऑनेस्टी, रियली बैठ के सोचना पड़ेगा आपको. वंस वी हैव डिस्कस द टॉपिक इन द क्लास, वी हैव हैड अ कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी, यू विल हैव टू थिंक, सिट इन द क्लास, सिट एट योर होम एंड थिंक कि बाबा व्हाट डज ऑनेस्टी मीन फॉर यू? आर देर एनी एग्जाम्पल्स इन योर लाइफ रिगार्डिंग वेर यू हैव शोन ऑनेस्टी, वेर यू हैव शोन एग्जेम्पलरी इमोशनल इंटेलिजेंस, वेर यू हैव शोन कंपैशन, वेर यू हैव शोन एम्पथी, वेर यू हैव शोन, से फॉर एग्जाम्पल, टॉलरेंस. समझ में आ रहा नहीं आ रहा? Are you understanding? And in this process, one thing I am going to tell you. हम सबको क्या लगता है?
आज आपने एथिक्स का पढ़ाई चालू किया है, राइट? मेनी ऑफ अस इंक्लूडिंग मी व्हेन आई सॉ दिस सब्जेक्ट फॉर द फर्स्ट टाइम वी हैव अ पेसिमिस्टिक एटीट्यूड टुवर्ड दिस यू कैन से वर्ड एथिक्स कि क्या है ये आइडियलिज्म है सब कुछ समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है कि रियल लाइफ में तो कुछ तो अलग ही चलते रहता है और ये पढ़ना है क्यों मार्क्स लाने हैं बट ट्रस्ट मी माई फ्रेंड्स इफ यू आर गोइंग टू डू दिस कोर्स विथ मी वन सेकेंड इफ यू आर गोइंग टू डू दिस कोर्स विथ ऑटमोस्ट सेंसियरिटी थ्री यू डू ऑल योर असाइनमेंट्स इन दिस कोर्स बाय द एंड ऑफ द कोर्स आई वुड लाइक टू हियर फ्रॉम यू वेदर रियली यू आर स्टार्टिंग टू बिलीव इन एथिक्स और नॉट बिकॉज इफ यू स्टार्ट बिलीविंग इन एथिक्स एंड मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स स्टार्ट बिलीविंग इन एथिक्स आफ्टर दिस कोर्स दैट हैज बीन माई एक्सपीरियंस आई एम नॉट टीचिंग दिस फॉर द फर्स्ट टाइम सिंस लास्ट 4 to 5 years आई एम टीचिंग दिस राइट सो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स स्टार्ट बिलीविंग दिस एंड वेन यू बिलीव इन दैट ऑटोमेटिकली दैट कन्विक्शन शोज इन योर आंसर्स द पर्सन हु इज नॉट बिलीविंग जस्ट राइटिंग शैलो फॉर द मार्क्स उसके कन्विक्शन नहीं आएगा उसके आंसर्स में समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है एक बार आपको 100% बिलीव हो गया दैट दिस इज द राइट वे राइट देन यू विल हैव दैट कन्विक्शन इन द पेपर क्लैरिटी है एवरीबडी इन द क्लास राइट सो दैट इज वाई दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट यू हैव टू डू अ लिटिल बिट ऑफ थिंकिंग ओके डोंट बी इन द रेस टू जस्ट कंप्लीट द सिलेबस ट्राई एंड अंडरस्टैंड द टॉपिक्स ट्राई एंड ट्राई टू अप्लाई इट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू कैन से एथिक्स एथिक्स क्यों इंपॉर्टेंट है बोलने की जरूरत नहीं है कि आजकल क्या आ रहा है वन सेक्शन फिलोसॉफिकल एसी समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है उसमें एथिकल एंगल आपको बताना पड़ेगा यू विल हैव टू शो द एथिकल एंगल राइट प्लस पेपर को ही 250 मार्क्स का वेटेज है तो यहाँ पे आप 250 लिख दो प्लस 125 का ऐसे लिख दो तो आपके ही यहाँ पे 375 मार्क्स तो मेंस में ही हो गए प्लस आपको इंटरव्यू में भी योर वैल्यूज के ऊपर जज करने वाले हैं आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस सो दिस बिकम्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट राइट रेफरिंग एनी वन सोर्स फॉर प्रिपरेशन एंड बेसिकली आर नोट्स आर गोइंग टू बी यू कैन से वेरी वेरी वेल कंपाइल्ड नोट्स राइट वॉट आई यूज टू डू इन द प्रीवियस बैचेस आई यूज टू डिक्टेट सो दैट यू विल एबल टू राइट अलॉट राइट आपके नोट्स रिटन फॉर्मेट में होंगे बट विद द टाइम अवेलेबिलिटी आई डोंट थिंक दैट दिस टाइम इट इज गोइंग टू बी अवेलेबल सो आई हैव टू गिव यू द नोट्स इन द पीडीएफ फॉर्मेट ओके तो ये चीज है फिर क्या है थ्योरी क्वेश्चंस मैंने आपको जैसे बताया कितने 13 क्वेश्चंस होंगे थ्योरी के बट उसको थ्योरी ना ही बुलाओ तो अच्छा है राइट बट लेट अस फॉर द सेक ऑफ अंडरस्टैंडिंग 13 क्वेश्चंस होंगे थ्योरी के पेपर में ईच क्वेश्चन इज गोइंग टू हैव हाउ मेनी मार्क्स 10 मार्क्स ईच क्वेश्चन इज गोइंग टू हैव 10 मार्क्स राइट एंड यू आर गोइंग टू हैव रफली 6 केस स्टडीज ईच केस स्टडी इज गोइंग टू हैव 20 मार्क्स केस स्टडी समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है राइट आपके पास टोटल मिनट्स कितने हैं 180 मिनट्स आपके पास टोटल मिनट्स कितने हैं 180 मिनट्स यू हैव गॉट राइट सो रफली इफ यू सी व्हाट यू विल हैव टू डू इज 100 मिनट्स सम पीपल गिव फॉर दिस 130 मार्क्स एंड 80 मिनट्स दे माइट गिव फॉर द केस स्टडीज ऑल डिपेंड्स अपॉन यू 90-90 भी लोग करते हैं 90-90 भी कर सकते हो आप समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है ओके बट एक चीज याद रखो एथिक्स का पेपर यूजुअली लोगों को कंप्लीट करने को टाइम लगता है क्यों टाइम लगता है क्योंकि बाकी के चीजों में सब कुछ स्ट्रक्चर्ड है से फॉर एग्जांपल मैंने आपको क्वेश्चन पूछ लिया हम कल इकोनॉमिक्स कर रहे थे राइट व्हाट इज द पार्ट विच वी डिड इन इकोनॉमिक्स यस्टरडे फॉर एग्जाम्पल पॉवर्टी यस ऑर नो सो इफ आई आस्क यू एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग पॉवर्टी यू ऑलरेडी हैव अ स्ट्रक्चर इन योर माइंड हाउ इज पॉवर्टी मेजर्ड Yes or no? What are the reasons of poverty in India? वो भी आपके पास रेडी है What is the poverty elevation methods? वो भी आपके दिमाग में अभी रेडी है समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है एथिक्स में अगर मैं आपको वही चीज ऑनेस्टी के बारे में बता दूं आपके दिमाग में स्ट्रक्चर आ रहा है क्या Are you understanding this? So what happens is usually students don't practice answer writing for ethics. That is why what happens with ethics is they take a lot of time for structuring the answers they take a lot of time for structuring the answers automatically the paper completion is going to be very difficult then plus case studies kabhi kabhi bahut bade puch lete hain to padhte wapis padhte comprehension hi ho jata hai usme bahut sara time chala jata hai bachcho ka iske liye completion mein problem hai iske liye humko kya karna hai har ek cheez ka ek structure bana ke rakhna hai
वो स्ट्रक्चर कब बना पाओगे? When can you make this structure? When you have got, you can say excellent analysis. When you have got excellent analysis of previous year question papers. कौन से टॉपिक है भैया? ऑनेस्टी के ऊपर पूछा है, इमोशनल इंटेलिजेंस के ऊपर पूछा है, एटीट्यूड एप्टीट्यूड ये सब के ऊपर क्वेश्चन पूछा है. तो ये इसमें मेरे ये एग्जांपल्स रेडी है, ये डेफिनेशन मेरा रेडी है, ये इंट्रोडक्शन रेडी है, ये कंक्लूजन मेरा रेडी है. एनवायरमेंटल एथिक्स के ऊपर क्वेश्चन पूछा है, एनिमल यू कैन से और एथिक, ये दो इशू के ऊपर पूछा है, मीडिया के ऊपर पूछा है. तो मेरे स्ट्रक्चर्स रेडी है. वो स्ट्रक्चर कैसे रेडी करेंगे हम नोट्स में? समझ में आ रहा नहीं आ रहा है? तो जो लोग बोलते हैं कि देयर इज नो रिक्वायरमेंट ऑफ प्रिपरेशन इन एथिक्स, दैट इज एब्सोल्युटली फॉल्स, नॉट पॉसिबल. देयर इज वेरी आइडियलिज्म. समझ में आ रहा नहीं आ रहा है? राइट, ओके. यू हैव टू बी प्रिपेयर्ड सो दैट यू कैन कंप्लीट द पेपर विद क्वालिटी इन यूपीएससी एग्जामिनेशन. राइट, तो सिलेबस ये मैं अभी डिस्कस नहीं करूंगा, बट आपका काम होगा, आज का फर्स्ट असाइनमेंट होगा आपका कि यू राइट डाउन द सिलेबस एंड यू ट्राई टू मेंटेन लूज पेपर नोट्स फॉर दिस लेक्चर्स. आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस? राइट, और मैं आपको जो पीडीएफ्स है ये हमारे ग्रुप में, या फिर जो भी जिसने भी बाय किया है कोर्स ऑनलाइन, दे कैन हैव दिस पीडीएफ्स ऑन द वेबसाइट इटसेल्फ. क्लियर है? ओके, सो दे कैन हैव दैट. बट सिलेबस, माय फर्स्ट असाइनमेंट वुड बी यू ऑल हैव टू राइट द सिलेबस. टुडे यू हैव टू राइट द सिलेबस अंडरस्टैंडिंग ईच एंड एवरी कीवर्ड. से फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पे हमारा जो कीवर्ड है सोशल इन्फ्लुएंस. आर यू एबल टू रीड दिस? क्या मुश्किल हो रहा है? या सो से फॉर एग्जाम्पल, सोशल इन्फ्लुएंस एंड परसुएशन. तो वॉट इज सोशल इन्फ्लुएंस, उसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे. उसके अलग अलग हम मल्टी डायमेंशनल एनालिसिस करेंगे. परसुएशन और सोशल इन्फ्लुएंस में क्या है, हर एक सिलेबस के टॉपिक पे हम यहाँ पे चर्चा करेंगे, ताकि अगर से फॉर एग्जाम्पल आपको क्वेश्चन आ गया, आप बैक ट्रैक करते हो कि ये मेरा क्वेश्चन कहाँ से आया है, फ्रॉम द सोशल इन्फ्लुएंस पार्ट ऑफ इट, यू इमीडिएटली हैव अ स्ट्रक्चर. यू इमीडिएटली हैव अ स्ट्रक्चर कि भाई इसमें हमको क्या करना है क्या नहीं करना है. तो आई विल नॉट गो इन टू द, यू कैन से दिस. देखो क्वेश्चन कैसे पूछे ऑन मॉरल थिंकर्स, दे हैव बीन आस्क्ड अबाउट बुद्धा, सो वी विल बी डूइंग यू कैन से बुद्धा. तो ये एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन से चीज़ों के ऊपर क्वेश्चन पूछे. इमीडिएटली वुमन लीडर, आर यू अंडरस्टैंडिंग? सावित्री बाई फुले, इफ यू नो द स्टोरी ऑफ सावित्री बाई फुले, इमीडिएटली इफ यू नो द की वर्ड फ्रॉम द सिलेबस, हाउ शी हैज शोन इमोशनल इंटेलिजेंस, हाउ शी हैज लेड टू द चेंज ऑफ द एटीट्यूड इन द सोसाइटी, हाउ शी हैज लेड टू सोशल परसुएशन. सावित्री बाई फुले से सारा सिलेबस के पॉइंट्स में कनेक्ट कर देता हूँ. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? आर यू अंडरस्टैंडिंग? और एक चीज कि मैंने स्पेशली हमारे जो यहाँ के बैच के स्टूडेंट्स हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों, उनके लिए एथिक्स में लास्ट में क्यों रखता हूँ? क्योंकि आपने एक बार सारा इकोनॉमिक्स पढ़ लिया है, पॉलिटी पढ़ लिया है, तो ही एथिक्स कर सकते हो आप. बिकॉज नाउ यू नो व्हाट इज पॉवर्टी, यू नो व्हाट आर द स्कीम्स रिलेटेड पॉवर्टी, यू नो द एंटायर स्ट्रक्चर हाउ द कंट्रीज रन. एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली इन एथिक्स, ऑलवेज रिमेंबर वन थिंग, ऑलवेज नेवर फॉरगेट दैट व्हाट इज गोइंग टू बी ऑलवेज योर गाइडिंग लाइट. जैसे पोल स्टार दिखा था ना हमको नॉर्थ डायरेक्शन कौन सा है, वैसे केस स्टडीज में क्या डिसीजन लेना है क्या डिसीजन नहीं लेना है, हमेशा हमारा गाइडिंग लाइट क्या होगा? कॉन्स्टिट्यूशन. बिकॉज दैट इज द, यू कैन से, अल्टीमेट लॉ ऑफ द लैंड. सो नेवर एवर गो अगेंस्ट द एथोस वैल्यूज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. दैट इज वाई फॉर सॉल्विंग द एथिक्स क्वेश्चंस ऑलवेज यू हैव टू ब्रिंग इन द कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज. क्या करना है? कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज. क्योंकि आपको क्या बनना है दोस्त? ऑफिसर बनना है. और ऑफिसर आप कैसे बनने वाले हो? बिकॉज कॉन्स्टिट्यूशन इज गिविंग यू द पावर्स टू बिकम द ऑफिसर. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? राइट, सो नेवर एवर गो अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन, दैट इज द रूल ऑफ द थंब. एंड ऑलवेज ब्रिंग इन द वैल्यूज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन व्हाइल यू आर राइटिंग योर एथिक्स आंसर्स. क्लियर है? तो बुद्धा, सावित्री बाई फुले, मैंने आपको एप्लीकेशन बताया. समझ में आ रहा है? जिसका सोशियोलॉजी ऑप्शनल है और उनको फायदा है बिकॉज दे हैव स्टडीड देम. राइट, देन what you can say is Swami Vivekanand again. Swami Vivekanand has been, you can say, asked again Mahatma Gandhi. Are you understanding? Ekdam hi kya pucha hai? Socrates. And then again Socrates. And this question is directly from our notes. मतलब ये जब आया था तो बच्चों ने फोन करके बोला सर हमारे नोट से डायरेक्टली ये वाला क्वेश्चन आ गया. राइट, देन इफ यू सी इमोशनल इंटेलिजेंस मैंने आपको बताया. ऐसे आपको मैप करके रखना है. क्वेश्चंस अगर लर्न होंगे ना, राइट, क्वेश्चंस भी लर्न करो सिलेबस के साथ, ताकि हम जब वो टॉपिक पढ़े तो आपको पता होना चाहिए इस पे क्वेश्चन क्या आया सर, मैं कैसे लिखूंगा. आपका एक स्ट्रक्चर बन जाता है दिमाग में एंड यू ट्राई टू इमीडिएटली अटेम्प्ट दिस. राइट,
देन इमोशनल इंटेलिजेंस के ऊपर क्या हुआ, क्या आया है? ऑलवेज देर इज अल्टरनेट ईयर्स में क्वेश्चन है इमोशनल इंटेलिजेंस के ऊपर, राइट? एंगर मैनेजमेंट, राइट? ओके, सो इमोशनल इंटेलिजेंस ऑलवेज अ क्वेश्चन हैज बीन आस्क्ड ऑन इमोशनल इंटेलिजेंस. एटीट्यूड, राइट? यंग पीपल विथ एथिकल कंडक्ट आर नॉट विलिंग टू ज्वाइन पॉलिटिक्स, एक्टिव पॉलिटिक्स, राइट? तो वॉट आर द स्टेप्स टू मोटिवेट देम? अगर आपने अभी एटीट्यूड देखा, सिलेबस है आपके पास, यू शुड कैरी अ सिलेबस, सिलेबस कैरी करो, उसमें देखो एटीट्यूड जो जहां पे सिलेबस में दिया हुआ है, राइट? वेर एवर द एटीट्यूड पार्ट ऑफ द सिलेबस इज गिवन, हम यहां पे मैं आपको बताता हूं. इफ यू सी देर इज दिस एटीट्यूड पार्ट ऑफ द सिलेबस, देखो ये एटीट्यूड, राइट? अभी इसका ही एप्लीकेशन आपको क्वेश्चन में करना है. वॉट इज दिस आस्किंग अबाउट दैट पॉलिटिक्स वाला क्वेश्चन, कि पीपल का एटीट्यूड क्या बन गया है पॉलिटिक्स के बारे में? नेगेटिव बन गया है. समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है? तो क्यों नेगेटिव बना है? स्ट्रक्चर ऑफ एटीट्यूड बताओगे आप, एंड आपको क्या करना है, वो एटीट्यूड चेंज करना है. सो हाउ आर यू गोइंग टू चेंज इट? यू आर गोइंग टू चेंज इट थ्रू, यू कैन से, सोशल इन्फ्लुएंस, पर्सुएशन. समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है? इसके लिए सिलेबस लर्न होना चाहिए कि क्वेश्चन कहां से आया है, उसके बारे में मैंने स्ट्रक्चर क्या पढ़ा है, उसको मुझे अप्लाई करना है, फिर आप अप्लाई कर सकते हो. आप करंट में एग्जाम्पल दे सकते हो. Are you understand? You can give the example in the current. कि बाबा ये जो इंडिया अगेंस्ट करप्शन का मूवमेंट हुआ था, इन दैट यू हैव गॉट लीडर्स लाइक अन्ना हजारे हु इन्फ्लुएंस्ड, और बिकॉज ऑफ हिज सोशल परसुएशन मेनी पीपल गॉट इन टू पॉलिटिक्स, दे बिकेम एक्टिव इन द पॉलिटिक्स, दे आर नाउ ट्राइंग टू हैव अ सोशल चेंज इन इंडिया. समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा? Are you understanding this? तो ऐसे examples आपके पास होने चाहिए. तो इसके लिए इंटरलिंकिंग बहुत जरूरी है. सारे क्वेश्चंस जो है ना, ये इसमें से ही आने वाले हैं. समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है? राइट, ओके. नाउ रोल ऑफ फैमिली, सोशलाइजेशन, दिस पार्ट कम्स फ्रॉम, यू कैन से, सोशियोलॉजी ऑप्शनल, कि सोशलाइजेशन का कितना इंपॉर्टेंस है, ये हम बात करेंगे, राइट? लाइक यू कैन से फैमिली, फैमिली इज द प्राइमरी सोर्स ऑफ सोशलाइजेशन, जहां पे आप वैल्यूज पढ़ते हो सारे. तो आपको पूछेंगे इसके ऊपर क्वेश्चन, राइट? व्हाट इज द क्वेश्चन, यू विल सी दिस, राइट? रोल ऑफ फैमिली, ओके. सो एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स, तो एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स में न्यू एजुकेशन पॉलिसी में आपको क्वेश्चन आ गए. वी हैव जस्ट स्टडीड न्यू एजुकेशन पॉलिसी, यस और नो? हाउ इज इट गोइंग टू इन्फ्लुएंस, राइट? सो इट इज अ टूल फॉर ऑलराउंड डेवलपमेंट ऑफ इंडिविजुअल एंड सोशल ट्रांसफॉर्मेशन. तो सोशल ट्रांसफॉर्मेशन हमने एक चीज उसमें देखा था, वोकेशनल एजुकेशन हम बात कर सकते हैं. कब से स्किल्स स्टार्ट किए हैं? सिक्स स्टैंडर्ड. आज सोशल एटीट्यूड कैसा है फॉर वोकेशनल? दोज हु कैन नॉट डू एनीथिंग, दे गो इन फॉर वोकेशनल ट्रेनिंग. तो वो हम चेंज कर रहे हैं क्या? हम करिकुलम, एक्स्ट्रा करिकुलम में फर्क चेंज कर रहे हैं क्या? समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है? आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस? तो ये सब हमने पढ़ा है ना, रोट लर्निंग से बाहर आ रहे हैं क्या? सो दैट वुड लीड टू सोशल ट्रांसफॉर्मेशन. एंड अल्टीमेटली आप क्या बोलोगे, कि दैट वुड, वॉट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग हियर? द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग हियर इज यू स्टार्ट रैशनैलिटी, साइंटिफिक टेम्पर इंकरेज करना है हमको. देखा था ना हमने ये सब, हाँ या ना? राइट, सो दैट इज हाउ यू हैव टू आंसर, दैट इज हाउ यू हैव टू आंसर. सो ये तो हमारे हैं, अभी ये हैंड रिटन नहीं होंगे, आपको पीडीएफ मिलेंगे, राइट? केस स्टडी हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं. फर्स्ट आई विल टेल यू द एंटायर थ्योरी, एंड देन केस स्टडी भी कैसे डिस्कस करना है, कैसे अटेम्प्ट करना है. हम विल ट्राई टू सॉल्व एटलीस्ट 30-40 केस स्टडीज. समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है? राइट, एंड यू कैन से एग्जाम्पल्स, बेटर इंडिया वेबसाइट है फॉर कलेक्टिंग एग्जाम्पल्स फ्रॉम द लाइफ ऑफ सक्सेसफुल ब्यूरोक्रेट्स. क्लैरिटी, एवरीबडी इन द क्लास, यस और नो? राइट, इसमें आपको क्या लिखना है, आपका क्या प्रिपेयर करना है? फैक्ट्स एंड फिगर्स तो आपके पास होने चाहिए, केस स्टडीज रिलेटेड, राइट? यू शुड हैव एग्जाम्पल्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आई हैव टोल्ड यू, मेंटेन अ सेपरेट लिस्ट ऑफ एग्जाम्पल्स, सक्सेसफुल स्टोरीज, सोल्यूशन में आप बता सकते हो. Most important is always write in bullet format. It makes your answer more visible. Point format, right? And you can say, you can quote the philosophers in the answer. And एक चीज है, diagrams, flow charts निकाल ले, थोड़े flow charts और diagrams बहुत सारे मैं भी आपको हमारे notes में दे दूंगा. Clear है? Okay. So you have to, you can say, do all these things, right?